3 पंचर थे भाई इसके अंदर, और एक ये कैंडी भी इसके अंदर निकली है। तो ये आ गया है हमारा टायर। अब हो गया है भाई प्रॉपर तरीके से फिट। और 30,000 किलोमीटर चलने के बाद आप इसकी हालत देख सकते हो कैसी हो गई है। हैप्पी 30,000 किलोमीटर हमारी इस गाड़ी ने निकाले हैं इस टायर के साथ। तो भाई लोग कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो मैं अपने घर से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आज का वीडियो होने वाला है मेरे टायर के ऊपर। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से टायर भाई पूरी तरीके से गंजा हो रखा है। काफ़ी दिनों से मैं टाइम निकालने की कोशिश कर रहा हूँ इसी टायर के लिए। आज जा कर के मुझे मौका मिला है भाई। तो चलते हैं, अब कराएंगे भाई इसका टायर चेंज। तो मैं ऑथराइज टायर वाले से ही टायर डलवाऊंगा। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें कौन सा टायर लगना है। पर्सनली MRF मेरा फेवरेट है। 31,600 ही चल चुकी है पूरी। अब फाइनली वक्त आ चुका है इस टायर को चेंज करने का। देखो भाई, पहला तो ये कॉर्नरिंग में दिक्कत आ रही है, जो मैं कट मार रहा हूँ गाड़ी लहरा रही है, ठीक है, मेरे को फील हो रहा है, दिखने में पता नहीं चलेगा। सेकंड, जब उसकी वाइडनेस कम हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली जब आप उसको स्पीड अप करेंगे, थ्रोटल करेंगे, तो टायर पे लोड पड़ेगा और टायर उस लोड को झेल नहीं पाएगा। तो गाइज आप देख सकते हैं ये गाड़ी हो रही है। फ्रंट वाला टायर तो भाई सही है अभी, ठीक है, और बाकी सारा काम मैंने करवा दिया था। चेन स्पॉकेट का काम भी मैंने करवा दिया था इसके अंदर। तो अभी जो बचा हुआ है वो सिर्फ बचा हुआ है पिछले टायर का काम, ठीक है। अभी आप देखो, मैं घर से लाया था इस टायर को तब कैसा था और अब देखो ये कैसा है। तो आप देख सकते हो भाई, मैं हाथ से दबाऊंगा ना तो दबने लगेगा ये टायर, ठीक है। और ये देखो एक पंचर ये लगा हुआ है, ठीक। पंचर यार हुआ, 2-3 पंचर हुए थे इसमें। एक ये है, आपको शायद नहीं दिख रहा होगा कैमरे में, बट इसके अंदर 2 पंचर लगे हुए हैं, ठीक है। तो अभी हमारा क्या रहेगा भाई कि बस इस टायर को हम चेंज करवा दें, उसके बाद हमारा इस गाड़ी के अंदर कोई भी काम नहीं बचा रहेगा। तो वाइड एंगल में मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके की है गाड़ी, सामने आपकी खड़ी है। तो बस इसका पिछला वाला टायर चेंज हो जाए, देन इसमें कोई और काम बचा नहीं है। तो जब टायर चेंज हो जाएगा ना भाई, तो इसकी वाइडिंग ना थोड़ी सी बढ़ जाएगी, ठीक है। अभी ये पतला दिख रहा है ना इतना, तो ये यहाँ से थोड़ा सा बढ़ जाएगा। और भाई बस यही है लास्ट काम इस गाड़ी के अंदर, बाकी तो सब कुछ मैंने करा रखा है। तो चलते हैं अभी। यार ऐसा लग रहा भाई पीछे टायर है ही नहीं, रिम पे गाड़ी चला रहा हूँ। पता नहीं, अब तक तो चल रही थी गाड़ी, आज टायर चेंज कराने की बात आई ना तो सारी प्रॉब्लम आज ही हो रही है। ओह, आ चुके हैं हम भाई टायर वाले के पास। The next day. तो इस तरीके से भाई टायर निकल गया बाहर हमारा, और अब जा रहा है रैंप पे, इसको निकाला जाएगा बाहर। सो गाइस, बिना उसको खोले तो होगा नहीं, खोलना पड़ेगा इसको। इसको अब खोलेंगे, इसका जो अंदर से होता है ना वेल्व, वो लगेगा नहीं, दैट्स वाई इसको खोलना पड़ेगा। तो ये पहला वाला खुल चुका है, ये सेकंड वाला खुल रहा है, और ये थर्ड नट है इसका। जब से व्हील कवर लगाया तब से फर्स्ट टाइम खुल रहा है भाई। ये लास्ट वाला भी नट हमने खोल दिया, खोला तो भैया नहीं, खैर। खाली इस तरफ से निकाल लो ना, हाँ इस तरफ से निकल जाएगा, सही है। तुम्हारा व्हील कवर निकल चुका है। सो अब टायर की हवा निकलने पे है, निकल गई सारी हवा। अब इसको मशीन पे करा जाएगा भाई फिट। देखो भाई, देखना उसमें ना स्क्रैच ना पड़े, नीचे जो व्हील कवर है ना उसका। सो गाइस देखो, इस तरीके से भाई टायर को उसमें से अलग किया जाता है रिम में से, ठीक है। देखो देख रहे, लाइक दैट इसको छुटाया गया भाई, क्योंकि ये ट्यूबलेस टायर होते हैं ना हमारे, इस तरीके से उसको छुटाया जाता है। देखो
इस तरीके से इस पर पूरा खड़ा वड़ा होके, ठीक है। अब इसको रखा जाएगा भाई मशीन के ऊपर, लाइक दैट, ठीक ना। तो ये रख दिया इन्होंने मशीन के ऊपर। तो इस तरीके से भाई निकलता, देखो कितना काम आसान हो चुका है मशीनों की वजह से। और ये काम पहले भाई 1-1.5 घंटा हाथ से करते रहो बैठ के आराम से। क्या बात तो सही है। पूरा काम आसान हो चुका है। देखो गाइस कितना फाइन तरीके से भाई निकल गया बाहर को, राइट। ये टायर आपका बाहर आ चुका है। तो भाई पंचर आप देख सकते हो, देखो भाई पंचर 1 2, ठीक है, 2 3 पंचर थे भाई इसके अंदर, और एक ये कैंडी भी इसके अंदर निकली है। तो सोचो भाई ये वो कैंडी है भाई, ये एक बार मैं पंचर लगवा रहा था और वो इसके अंदर घुस के रह गई थी, वो एक बुढ़े अंकल थे उनसे। सो ये हमारा टायर आ चुका है नया। एक मिनट। तो भाई ये देखो भाई ओल्ड टायर कुछ इस तरीके से आने वाला है। तो गाइस ये आ गया हमारा ओल्ड टायर, और ये ओल्ड टायर और ये न्यू टायर आ गया। अब इसको उसमें लगा रहे हैं। तो ये रहा हमारा न्यू वाला टायर। तो भाई मैं MRF ही लगाता हूँ हमेशा, क्योंकि MRF भाई भरोसेमंद है बहुत ज़्यादा। तो वो पुराने स्टाइल से हो रहा है और ये यहाँ पे मशीनों से हो रहा है भाई। तो टायर आ चुका है बाहर, क्योंकि प्रॉपर तरीके से हुआ नहीं फिट। तो अब हो गया है भाई प्रॉपर तरीके से फिट, ठीक है। ये हो गया फिट अपना टायर। अब इसमें भरी जाएगी भाई हवा। तो इस तरीके से भाई अब इसको खोल के अब इसमें भरेंगे हवा। टायर भाई अपनी जगह पे आया नहीं, वहाँ पर पीछे से ना इसको अपनी जगह पे लाना पड़ेगा। वो फूल के ना पूरा इस टाइप से पूरा जगह पे आएगा, वहाँ पर से अलग हो चुका है ना, सब अपनी जगह पे आना टायर। तो हवा भर दी गई है इसमें काफ़ी, इधर से तो काफ़ी हवा आ गई इसके अंदर, वहाँ से ऊपर से अभी अपनी जगह पे नहीं आया वो। देखो भाई बूम एकदम से आया ना अपनी जगह पे। बहुत देखो भाई उधर से भी, तो जब आवाज़ आ रही है मतलब वो अपने जगह पे आ रहा है। हाँ भाई ये हो गया इंडियन स्टाइल में चेक। सही है, वहाँ से तो नहीं निकल ली, पक्की बात है। ये आ गया भाई हमारा फाइनल टायर। सो गाइस ये फिट हो रहा है। क्या करो, लाइक करो, फॉलो करो, शेयर करो। तो भाई ने कह दिया लाइक करो, फॉलो करो और शेयर करो, तो कर देना। तो इस तरीके से भाई टायर हो रहा है फिट हमारा। उठाना पड़ेगा। लाओ दो यार, हथौड़ा पथौड़ा दो। पहले हाथ से जाएगा, थोड़ा सा हाथ से ढूंढो। गया। तो अभी टायर का साइज़ आपको पतला लग रहा होगा, बट ये ना दबने के बाद थोड़ा फैल जाएगा। तो मेरे हाथ भी गंदे हो गए हैं, आप देख सकते हो। चलते चलते ना फैलता है, ठीक है। तो उसके बाद ये सही हो जाएगा, प्रॉपर मस्त हो जाएगा। जी हाँ
नहीं नहीं, ये बनवाई है, अलग से बनवाई है। ये भी गंदी हो रही ना, धुलेगी ना, मस्त लगेगी। और अरे गजब भाई, स्कूटर पे उन्होंने ऐसी प्रोजेक्ट लगा रखा है भाई साहब ने। ओके ओके रिपोर्ट है। तो भाई आ गया अपना टायर, अब इसकी करते हैं पेमेंट। चलो चलो भाई, थैंक्स डालने के लिए। ठीक है हाँ भाई। सो गाइस, टायर हमने चेंज करवा लिया है और अब हम जा रहे हैं भाई घर की तरफ। सो गाइस, ये आ गया हमारा पिछला टायर, फ्रंट वाला तो मैंने आपको दिखाई दिया था, और ये आ गया बैक का टायर। तो मैंने इसको रख लिया है यादगार के तौर पे कि भाई ये मेरा फर्स्ट टायर रहेगा। और 30,000 किलोमीटर चलने के बाद आप इसकी हालत देख सकते हो कैसी हो गई है। तो मैं तो हैप्पी हूँ भाई, हैप्पी कस्टमर, क्योंकि मेरा ये टायर भाई, लो ये बत्ती यहाँ तक आ गई ये इसके अंदर ही रह गई थी, चलो इसके अंदर रहने देता हूँ। तो ये टायर भाई हमारा हैप्पी 30,000 किलोमीटर्स हमारी इस गाड़ी ने निकाले हैं इस टायर के साथ। तो अभी आप पिछला टायर देख सकते हो, ये मेरा नया टायर है, ठीक है गाइज़। तो मुझे लगा महंगा क्या हो गया पता नहीं, तो ये इससे पतला लग रहा है अभी ना, तो ये लग रहा है बट है नहीं, ठीक है। तो ये जब दबेगा ना, चलते चलते से दबता है, प्रेस होगा ना इस तरीके से, तो उसके बाद ये इसका जो वाइडिंग है ना, इसकी टायर आपका वाइड दिख रहा है ये वाला, ये भी उतना ही वाइड आपको दिखने वाला है इसके बाद में। तो अभी फ्रंट का और बैक का मेरा हो गया है कंप्लीट इस चीज़ का काम। तो वहाँ पर उसने व्हील कवर भी खोले, सब कुछ किया। तो अब देखो भाई इसकी हालत, ये यहाँ पर से भाई पूरा टायर गंजा हो गया मेरा यार, और मैं इसी टायर को मतलब चलाए पड़ा था तब से। ये देखो अभी यहाँ पे भी कुछ घुसा हुआ है, मेरे ख्याल से इन्हीं सब चीज़ों में से ना हवा निकल रही थी, और मैं हर रोज़ रात में परेशान हो रहा था यार इसके चक्कर में। तो अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं रहेगी मेरे को, अब बस आप सिनेमैटिक देखो यार। मैं कुछ सिनेमैटिक्स लूँगा अभी आप इसके सिनेमैटिक्स एंजॉय करो। तो भाई लोग, ये था मेरा आज का वीडियो टायर चेंज के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो फटाफट से एक लाइक जरूर कर देना। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, राइड सेफ, बाय बाय।